तो हेलो गाइस, तो जब भी आप YouTube के लिए या फिर कहीं के लिए वीडियो बनाना चाहते हैं तब आपको साउंड इफ़ेक्ट की बहुत ज़रूरत पड़ती है। पर आपको साउंड इफ़ेक्ट कहीं पे भी ढूंढने पर नहीं मिलता, या फिर आपने कहीं से भी ढूंढकर साउंड इफ़ेक्ट अपने वीडियो में लगा लिया, फिर आपको कॉपीराइट मिलता है या फिर कॉपीराइट स्ट्राइक मिल जाता है। तो आज के इस वीडियो में मैं बताऊँगा कि आप साउंड इफ़ेक्ट कहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं, और वो भी बिल्कुल फ्री में, और इसके इस्तेमाल से आपको कोई भी कॉपीराइट क्लेम या फिर कॉपीराइट स्ट्राइक नहीं आएगा। तो वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आपको क्रोम ब्राउज़र ओपन कर लेना है। कंप्यूटर में या फिर मोबाइल में क्रोम ब्राउज़र ओपन कर लेना है। अगर आपके पास कंप्यूटर नहीं है या फिर आप मोबाइल में यूज़ करना चाहते हैं तो आपको कंप्यूटर में ऑप्शन में जाके डेस्कटॉप मोड ओपन कर लेना है। फिर उसके बाद यहाँ पर सर्च करना है यूट्यूब, और आपको यूट्यूब को ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद आपका जो चैनल है ना, इस पर क्लिक करना होगा। क्लिक करने के बाद यहाँ पर लिखा है यूट्यूब स्टूडियो, इस पर क्लिक करना होगा। फिर आपको साइड में आना है और नीचे जाना है। नीचे जाने के बाद यहाँ पर लिखा हुआ है ऑडियो लाइब्रेरी, तो इसे भी क्लिक करना होगा। फिर यहाँ पर साइड में देख सकते हैं कि यहाँ पर लिखा हुआ है साउंड इफेक्ट्स, इस पर क्लिक करना होगा। फिर आपको बहुत सारे साउंड इफेक्ट्स ऐसे मिल जाएंगे। फिर आप यहाँ पर सर्च भी कर सकते हैं आपको कैसा साउंड इफेक्ट चाहिए। जैसे कि मैं यहाँ पर सर्च करता हूँ ग्लास ब्रेक, ब्रेक। फिर यहाँ पर आपको प्ले करना है, और आप यहाँ से डाउनलोड भी कर सकते हैं। ठीक है, डाउनलोड, देखिए आप डाउनलोड हो गया। इसके बाद ये डाउनलोड करके आप अपने वीडियो में यूज़ कर सकते हैं। आपको कोई भी कॉपीराइट क्लेम नहीं आएगा। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को प्रेस करके रखना। तो मिलते हैं हमारी अगली वीडियो में। गुड बाय।